इबादत दोनों की कहाँ पूरी हुई है? इबादत दोनों की कहाँ पूरी हुई है? इश्क में दोनों की हालत बुरी हुई है। इश्क में दोनों की हालत बुरी हुई है। मेरे भी बढ़ गए बाल सारे, आज कटवा गया मेरे भी बढ़ गए बाल सारे। उसकी भी आंखें सूजी हुई है, उसकी भी आंखें सूजी हुई है। मोहब्बत में थे और होश में भी थे दोनों, मोहब्बत में थे और होश में भी थे दोनों। इसलिए मोहब्बत नहीं जी हुजूरी हुई है। कि रहने को छत और चार दीवार काफी है, रहने को छत और चार दीवार काफी है। उसमें बस थोड़ा सा प्यार काफी है, उसमें बस थोड़ा सा प्यार काफी है। रोज मिलने से झगड़ने लगे दोनों, रोज मिलने से झगड़ने लगे दोनों। मुलाकात महीने में एक बार काफी है। तुम साथ हो तो ज्यादा पी लेता हूँ, तुम साथ हो तो ज्यादा पी लेता हूँ। वरना दिन की बस चाल काफी है। तनख्वाह में लाख मिले कम पड़ता है, तनख्वाह में लाख मिले कम पड़ता है। तुम अगर 2000 काफी है, मेरी बातें तुझे चुभने लगी है, मेरी बातें तुझे चुभने लगी है। जब से तेरी दोस्त घुसने लगी है, गलती से ये सेम देखेगा कि गलती से बता दिया था तुझे अपनी दुखती नस, गलती से बता दिया था तुझे अपनी दुखती नस। और फिर हर नस मेरी दुखने लगी ये से देखिए कि अब ये मत कहना तू हम बिस्तरी से खुश नहीं, अब ये मत कहना तू हम बिस्तरी से खुश नहीं। इस दफा दोनों की ताकत दुगनी लगी है, वो लड़की वो लड़की नहीं दुनिया थी मेरी, वो लड़की नहीं दुनिया थी मेरी। और ये दुनिया बहुत बुरी लगी है। शायरी खत्म हुई, पोइट्री गाता हूँ जो कि ये बचा के रखा था मेरे को सुनाने का था बहुत टाइम से। ये एक्चुअली एक कन्वर्सेशन पोइट्री है, लाइक ही एंड शी टाइप। ओके, तो ध्यान से सुनिएगा और एंड में बताइएगा कैसी लगी। इसका नाम है तेरी मेरी बातें। तो स्टार्ट करते कि ही मतलब मैंने कहा क्या तुमने मुझसे मोहब्बत करी थी? तो उसने कहा हाँ मैंने तुमसे मोहब्बत करी थी, हाँ मैंने तुमसे मोहब्बत करी थी। मेरे पापा कहते थे मैं उनकी परी थी, उनका दिल दुखाना मुझे जरा भी रास ना आया। जब देखा वो शख्स जिसकी जान थी मैं, मुझे देखता रहा दूर से खड़े खड़े, मेरे जरा भी पास ना आया। या तो तुम या तो वो, मुझसे ऐसा सवाल किया तुम ही बताओ। या तो तुम या तो वो मुझसे ऐसा सवाल किया गया था, तुम ही बताओ मैं इसका जवाब भला क्या देती। जिस घर ने मेरी जिंदगी सवारी है क्या उस घर को जला देती? मैंने कहा तुम पापा की लाली हो ये बात सही है, पर जैसे तुम्हारे हालात हैं वैसे मेरे तो नहीं है। मैं इंतजार में था तुम आए न थे, मेरे खतों के जवाब तुमने लौटाए न थे। इतना दर्द दिए थे तो थोड़ा और सता लेते, इतना दर्द दिए थे तो थोड़ा और सता लेते। जाते जाते फिर कभी नहीं मिलोगे इतना तो बता देते। इसने कहा मैं कहना तो चाहती थी मगर डर रही थी,
तो मैं ऐसा करके गुनाह कर रही थी, पता है खुद को खुद में कैद करके अंदर ही अंदर मर रही थी, पर फिर से एक दफा मैं खिलना चाहती थी। रुकी सूखे फूल सी थी जिंदगी मेरी, मैं फिर उन जख्मों को सिलना चाहती थी। रुखे सूखे फूल सी थी जिंदगी मेरी। सॉरी मैं कहना तो चाहती थी मगर डर रही थी। तुम्हें जख्म देके गुनाह कर रही थी, पता है मैं खुद को खुद में कैद करके अंदर ही अंदर मर रही थी। पर फिर एक दफा मैं तुमसे मिलना चाहती थी, जिंदगी के सारे जख्मों को सिलना चाहती थी। रूखे सूखे फूल सी थी जिंदगी मेरी, मैं फिर एक दफा गुलाब की तरह खिलना चाहती थी। पर लगता है अब पुराने किस्सों को भूल जाना जरूरी है, तुम समझ सकोगे यार मेरी मजबूरी है। मैंने कहा कि जख्म खरोच के नहीं मोहब्बत के थे कैसे सिलते, अब किसी और की अमानत हो तुम बताओ ना कैसे मिलते। जो भी लगाए थे तुम पर दाग साफ कर दूंगा मैं, जाओ खुश रहो अपनी जिंदगी पे माफ कर दूंगा मैं। और जो गले लग रहे हो तो सुन लो, तुम्हारी मजबूरियों को इसी जगह दफन करते हैं। जो हुआ सो हुआ, मुलाकात को खत्म।